हेलो फ्रेंड, दिस इज सोएब महाजन फ्रॉम EME टेक्नोलॉजीज़। सो फ्रेंड, आज का जो हमारा वीडियो सेशन है वो है क्रियो पैरामेट्रिक पे। आज की इस वीडियो सेशन में फ्रेंड जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ ऑन वेल्डिंग। आज हम वेल्डिंग के बारे में जानेंगे कि क्रियो में हमने वेल्डिंग को कैसे कैरी आउट करना है। जैसे मैंने मॉडल में कोई एक एल प्लेट बनाई, एल प्लेट के बीच में मैंने फिलेट वेल्डिंग कैसे लगानी है क्रियो में, वो हम आज इस वीडियो सेशन में जानेंगे। तो हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। So here I have started Creo. यहाँ पर मैंने क्रियो पैरामेट्रिक स्टार्ट कर लिया है। अब यहाँ पर मॉडल में के बीच में मैं ऑलरेडी हूँ। यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक रेक्टेंगुलर प्लेट बनाऊँगा। Say of size 500 by 200 extrude, and जो उसकी थिकनेस रखेंगे that will be around 160 mm. Of course it's mid plane. यहाँ तक तो हमने कर लिया फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट अब इसमें हम क्या करेंगे, प्लेन को तो ऑफ कर देंगे यहाँ से। अब ये वाले फेस के ऊपर मैं स्केच बनाऊंगा। अब ये जो एल प्लेट है ये मेरे को बिल्कुल बराबर करनी है, तो यहाँ पर कंस्ट्रेंट लगाएंगे फ्रेंड्स। here 1 2 3 ये रेफरेंस क्रिएट कर लिया 1, और ये यहाँ से कोइंसिडेंट, ऐसे सिमिलरली यहाँ से और यहाँ से। ओके, एक्सट्रूड, ऑप्शंस, टेपर भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं अगर करना चाहें। से 45 डिग्री का, 45 डिग्री का ज़्यादा हो जाएगा, 3 डिग्री। एंड प्रॉपर्टीज़, दैट्स इट। यहाँ मैंने ये पार्ट बना लिया फ्रेंड्स। अब मैं क्या करूँगा, अब आपको इस वाले पोर्शन पे वेल्डिंग जनरेट होएगी। वो कैसे करनी है, एप्लीकेशंस में जाके यहाँ पर वेल्डिंग का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो इसके दौरान आपके यहाँ पर एक वेल्डिंग का पूरा एक सेटअप खुल जाएगा। मैं जैसे हमने आज इसमें क्या करनी है, फिलेट वेल्डिंग करेंगे, तो क्रिएट फिलेट वेल्ड। यहाँ पर सिंपली एक फर्स्ट एज, सेकेंड एज, यहाँ पर आप जो भी वैल्यू देना चाहें, से एनी वैल्यू आप दे सकते हैं। दैट्स इट। अब थोड़ा सा इसको अगर बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं। ये देखिए, दैट्स इट। अब यहाँ पर क्या कर देंगे, अब ये देखिए, ये यहाँ पर आपके यहाँ वेल्डिंग जनरेट हो गई है। इस तरह आप इसमें जो इसकी जो रिमेनिंग है, लाइक ग्रूव, प्लग, स्पॉट, कंबाइन वेल्डिंग, ये सब आप लगा सकते हैं। इस तरह आपने इस पर एक वेल्डिंग जनरेट कर ली बेसिकली। ये था बेसिकली हमारा फ्रेंड एक सेशन कि हमने इस पर वेल्डिंग को कैसे जनरेट करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मास्क का ऑप्शन है, ये मास्क पे क्लिक करेंगे और ये मास्क के अकॉर्डिंगली ना यहाँ पर ये क्या करेगा, देखिए। टाइप इज इक्वल टू एक्सेट,
सो यहाँ पर तो वैल्यू आ रही है। तो ये देखिए, ये आपको यहाँ पर इसने मास भी बता दिया, टोटल असेंबली मास यूनिट -1। सो दैट्स इट फॉर टुडे सेशन फ्रेंड। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल रही होगी। सो मैं स्वयं महाजन फ्रॉम EME टेक्नोलॉजीज़। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, दैट इज़ EME टेक्नोलॉजीज़, तो उसे प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। एंड थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।